अगर आप फ्रिज में सो जाएं तो क्या होगा? एक आदमी को 6 लीटर प्रति मिनट एयर की जरूरत होती है और एक स्टैंडर्ड फ्रिज एयर टाइट होता है, तो कुछ ही देर में अंदर ऑक्सीजन जल्दी खत्म हो सकती है और इंसान को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। दूसरी बात, फ्रिज का तापमान काफी कम होता है, जो अंदर लंबे समय तक रहने से हाइपोथर्मिया का कारण बन सकता है, जिसमें शरीर का तापमान खतरनाक स्तर तक गिर सकता है। इसके अलावा अंदर फंसने से लोग घबरा सकते हैं। तो कुल मिलाकर फ्रिज में सोना काफी जोखिम भरा है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें।